तेरी बहन की लात मार के घर से निकाला है ना, तेरी बहन को ले जाके मेला घूमूंगा। अरे पीछे से क्या मारता है, जा मैं तो सामने से मार। अरे मेरी जान, अभी अभी तो हम दोनों मिले। कहाँ पे हो? क्या कल्लू हलवाई का आम का पेड़ के पास? अरे मैं तो उधर ही हूँ, बस पहुँचने वाला हूँ। मेरी जान, मैं आने वाला हूँ। कहाँ पे? नदी पार कर लिया क्या मैं? कुछ दिखाई उठाई तो देता नहीं है इसकी बहन की। ओ अरे मैं पहुँच गया मेरी जान, पहुँच गया। रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। अरे जान, तुम यहीं पे हो? हाँ। अबे साले, तुमको तुम्हारे बिना तो मैं एकदम अनाथ हो गया था। क्या लग रही हो मेरी जान। अरे ये तुम कुर्ता काहे पहनी हो? साड़ी उड़ी नहीं था क्या? अरे जान, तुम बोलती क्यों नहीं हो? अरे बोलो कुछ। आप कौन है? ओह नो। अरे तुम्हारा आवाज को क्या हो गया बेबी? ज्यादा पी लिए क्या तुम? हम आपको नहीं पहचानते, आप कौन है? चप्पल मार। अरे मेरी जान, कुछ गड़बड़ हो गया क्या? इसकी बहन की कुछ दिखता उगता है नहीं। जान के लड़की छेड़ा कर। अरे तुम, ओह नो। अरे भाई साहब, अरे क्या कर रहे हैं? अरे इसकी बहन की भाग रहे। अरे कहाँ जा रहा मैं? तेरी बहन की बहुत मारा मेरे को रे। अरे जाकिर, तू यहाँ और अंधे की तरह कहाँ सनसनाए जा रहा है? अरे टिल्लू, बिल्लू, अरे कहाँ? अरे भाई तू, अरे तू कहाँ था बिल्लू अभी तक? अरे मुझे पुलिस वाले ने जेल में रखा था। टिल्लू कहाँ गया? टिल्लू अभी यार, तो यहाँ है। टिल्लू मेरे भाई कहाँ गया था इतना देर से? अरे भाई बहुत मारा मेरे को, बहुत मारा। अबे टिल्लू मत पूछ यार, गजब की माल थी एकदम, मजा आ गया। अरे तो वही बिल्लू गजब का। लेकिन तू कहाँ था साले? इतना दिन से कहाँ था तू? तू कुछ बोल क्यों नहीं रहा? तभी इतना दिन से खाली मुंह हिला रहा है, कुछ बोल। भाई कान में कुछ सुनेगा तब ना। गूंगा तो ये, तू क्यों नहीं बोल रहा है? बोल मेरे भाई, तू ठीक तो है ना? इतना देर से क्या बोल रहा हूँ? बिल्लू पैसा वैसा तो है नहीं, कुछ खाने पीने का जुगाड़ करना पड़ेगा। भैंसा का क्या करोगे? मैं भैंस नहीं चराऊंगा कुछ भी हालत में। मैं तो भूल ही गया था इसको। मुझे तो कार में दहेज चाहिए, वो भी BMW। ओह नो। कहाँ से पैसे लाएं? पैसे तो है ही ना हमारे पास। सारा कर। पैसों की बात, एकदम बिल्लू एकदम। तो पैसों की बात कर तो ऐसे बोलो ना, तुम कब से गूंगे जैसा बैठे हो। कान में सही बात है, पैसों की तो जरूरत है। कितने दिनों से हम लोग डकैती नहीं किए हैं। इतना देर से बोल रहा था, समझ में नहीं आ रहा था साले सुअर। सुनने में आया कि तुम लोग जैसा कोई किडनैपिंग चाहे मर्डर कोई नहीं करता है। अरे सही सुने हैं। हम लोगों से अच्छा कोई किडनैपिंग नहीं करता है। सही सुने हैं, एकदम सही सुने हैं। हाँ भाई साहब, हम लोगों से अच्छा कोई मर्डर नहीं करता। फोटो है ये उसका फोटो, इसी को टपकाना है। ओह नो। इससे मैं शादी ना करूंगा, इससे बड़े मैं छिनाला करूं। भाई साहब मुझे रिश्ता मंजूर नहीं, आप जाइए। अरे जब कुछ समझ में नहीं आता है तो फिर क्यों बोलता है बीच में? ये अंधा सिर्फ मारते रहता है। समझा बिल्लू। अरे भाई साहब, हम लोगों से अच्छा कोई मर्डर नहीं कर सकता इस एरिया में। ऐसे मारेंगे गोली। ओह नो। टिल्लू, इस आदमी को अगर मर्डर करेंगे तो 3 करोड़ रुपए मिलेगा। अरे मतलब वही बता रहे टिल्लू, समझ गया? 3 करोड़ रुपए, साला माला माल। दुबई जाके मैं तो एकदम छिनाला करूंगा वहाँ। क्या बोले जा रहा तभी से? मुझे भी तो बता कुछ। तभी से इशारे में बताया जा रहा है। बिल्लू अबे साले। आओ। ओह नो। आओ। अच्छा, इसका मर्डर करना है
और 3 करोड़ रुपया मिलेगा। हाँ ये समझ पहले गया। क्यों नहीं बोल रहे थे? तभी से बैठा यही था। हम बता रहे हैं कब से। हाँ समझ गया। शाबाश बेटा। चलो बिल्लू, मैं बता रहा हूँ, सबसे पहले मैं ही उसका मर्डर करूंगा और हाँ, 3 जाकिर, करोड़ मुझे रुपए वो ले फिल्म लूंगा मैं। पसंद है। 3 करोड़ में 2 करोड़ मैं लूंगा और 1 करोड़ तुमको दूंगा। समझ गए? मैं ही उसका मर्डर करूंगा। जाकिर, मैंने कहा वो लड़की मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, मैं नहीं करूंगा उसको। Oh no! अरे जाकिर कहाँ गया? Oh no! साला 3 करोड़ में से 2 करोड़ तो मैं ही लूंगा। सबसे पहले मैं ही उसका मर्डर करूंगा। Oh no! वो जाकिर उधर कहाँ जा रहा है? वहाँ तो बहुत बड़ा गड्ढा है। Oh no! अकेला राज करूंगा इस चीज बहन की, यही तो बता।